अगर हम 24 तारीख की वर्षा की बात करें तो कमोबेश वैसी ही स्थिति। पहाड़ों पर जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में भारी वर्षा का दौर जारी रहेगा। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी भारी वर्षा हो सकती है। पंजाब, हरियाणा में इंटेंसिटी में इंक्रीज होगा और यहाँ पर हैवी टू वेरी रेनफॉल हो सकती है। पूर्वी राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में हैवी टू वेरी रेनफॉल हो सकती है। गुजरात स्टेट में और कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र में एक्सट्रीमली रेनफॉल जारी रहने की संभावना है। दक्षिण पश्चिमी भारत में खासतौर से जो गुजरात का, जो कर्नाटक का क्षेत्र है, खासतौर से तटीय और दक्षिणी तटीय कर्नाटक, वहाँ पर भारी वर्षा हो सकती है। केरला में भारी वर्षा होने की संभावना है। 24 तारीख को विदर्भ में भारी वर्षा हो सकती है। पूर्वी भारत की बात करें उड़ीसा के अलावा, तो उड़ीसा में वेरी हैवी रेनफॉल के अलावा झारखंड में भारी वर्षा का दौर जारी रहेगा। बिहार में हल्के से मध्यम स्तर की वर्षा थंडरस्टॉर्म के साथ हो सकती है। पूर्वोत्तर में भारी वर्षा देखे जाने की संभावना है।